हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टीन ब्लॉग। मैं हूं संदर, मेरे चैनल में आपका सभी का स्वागत है। आज का चैलेंज जो है वो है छींकने चैलेंज, जिसमें मैं स्नीज करूंगी इस स्नीजिंग पाउडर की मदद से। बट एक छोटा सा ट्विस्ट लेकर आई हूं साथ में कि जब मैं इस्तेमाल करूंगी इस पाउडर का और ये जब अपना एक्शन शुरू करेगा तब मैं स्नीजेस जो है उसको कंट्रोल करूंगी इस दुपट्टे से। वो भी इस तरह से नहीं करना है, इसको मैं छींक आने से पहले पहले अपने मुंह को इसको मैं टाई कर दूंगी और उसके बाद मैं स्नीज लूंगी। फिर देखती हूँ कि मैं कितना आप समझ सकते हो कि अंदर अंदर छींक जो रहती है ना वो कितना टॉर्चर कर देगी मुझे, या मैं इजीली छींक ले पाऊंगी, क्या है कैसा है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को आगे शेयर भी कर देना ताकि और लोग भी इसको एंजॉय कर सके। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग बनाएंगे ताकि आप लोग भी देखो, मज़ा आए और तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा मेरा स्नीजिंग पाउडर। स्नीजिंग पाउडर को बहुत फास्ट करना पड़ेगा ये सारी चीज़ें। तो आप देख सकते हो हाथ में अभी मेरे कुछ नहीं है। यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी करूँगी। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ज़्यादा लूँगी पाउडर ताकि ये देखो इतना लिया है मैंने, पूरा मैंने ले लिया पूरा एक ही नाक में। एक नाक में हम बाद में करेंगे। तो जल्दी से मैं अपने मुंह को कवर करके रखूँगी, एकदम टाइटली कवर है, देख सकते हो। स्नीज आने वाली है। ओके सो ये जो स्टॉल मैंने लिया था इसका ये हो रहा है कि ये स्नीज को कंट्रोल कर रहा है, लाइक कवर हो रहा है मुंह तो कंट्रोल कर रहा है। अब हम सेकेंड नोज में यूज करेंगे। क्वांटिटी आप देख सकते हो, इसका एक दाना भी बहुत काफी होता है। वेट करूंगी, लेट्स सी। क्या लगता है आएगा छींक कि नहीं आएगा? मोटे मोटे आंसू हैं आंखों में। मैं ऑफिस से आई हूँ डायरेक्ट, अभी फ्रेश भी नहीं हुई हूँ। छींक तो नहीं आ रही, आने वाली है, जा रहा है नीचे नीचे नाकों के अंदर जा रहा है। अब नहीं आएगा। फिर से ट्राई करते हैं। मैंने दूर से खींच लिया है, देखते हैं। कुछ हो ही नहीं रहा है मुझे अंदर से, लगता है इसको कवर करके मैंने पूरा नाक ही अपना बंद कर दिया है। वेट करेंगे थोड़ा। आने वाला है। अब मैं एक चीज करूंगी, जैसे छींक आने वाली होगी ना इसको मैं तेज से बांध दूंगी अपना मुंह। आएगा ही नहीं। नाम नाम नाम
मर आ ही नहीं रही है जी। आज मैं कितनी टायर्ड लग रही हूँ, है ना। तो चलिए, अब स्नेज जो है वो नहीं आएगी, हो गया इसको जितना आना था, लिमिट टाइम तक के लिए ही आती है, उससे ज़्यादा नहीं। आंखों में आंसू देख सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। आज मैं भी थकी हुई हूँ, मैं जाऊँगी थोड़ा फ्रेश होने के लिए और उसके बाद फिर आपसे मिलती हूँ कल।